الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا إلى آخر الآية وقال النبي صلى الله عليه وسلم عندما صعد على جبل أحد ومعه أبو بكر وعمر وعثمان رضي الله عنهم فقال فرجف بهم جبل أحد فقال عليه الصلاة والسلام عتبة أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان درادان اسلام دیگر بلی بھائیوں نوجوان دوستوں بابا بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ جب آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم کر دیا تو آپ کی اس نبوت کی ذمہ داری کو نبوت کے سلسلے کے ختم ہو جانے کے بعد آپ کے جانشینوں کو سونپی اور وہ جانشین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشین گوئی کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتخاب کے مطابق جنہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری امانت داری دیانت داری تقوی طہارت دلاہیت خشیت الہی اسی طرح سے زہد ورع دین پسندی دنیا سے بے رغبتی غرض جو اعلیٰ اخلاق اور کردار ہو سکتا تھا اس اخلاق و کردار کی روشنی میں اپنے جانشین کو منتخب فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نام اس حیثیت سے تو نہیں لیا کہ میرے بعد میری وفات کے بعد میرا جانشین فلاں شخص ہوگا جس کا نام یہ ہے اس طرح سے تو آپ نے براہ راست نہیں کہا لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک سے زائد مقامات پر اور مختلف مواقع پر مختلف اہم ترین جگہوں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا تقریباً تاکیدی طور پر اشارہ کر دیا کہ میرے بعد اس امت کی جانشینی اور خلافت کا حق ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ہوگا یہ اہل سنت والجماعت کا متفقہ عقیدہ ہے اور یہ عقیدہ اس وقت سے چلا آ رہا ہے جس وقت شیعہ سنی رافضی اور اسی طرح سے میرے بھائیوں ناسبی وغیرہ کا جو نام لیا جاتا ہے اس طرح کا کوئی جھگڑا بھی امت میں نہیں تھا اس وقت سے متفقہ عقیدہ ہے یہ اختلاف یہ جھگڑے بعد میں آئے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے خلاف تبرہ گالیاں ہرزہ سرائی اور مختلف انداز کی باتیں حتیٰ کہ انہیں کافر قرار دینا ان کی تکفیر کرنا اس حد تک کی جو جرت کا معاملہ پیش آیا یہ بعد میں آیا ورنہ اللہ کے کلام قرآن کریم کی آیات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کے صحابہ کرام تابعین ان سب کا جو متفقہ عقیدہ ہے اور وہ متفقہ عقیدہ اختلاف کرنے والوں کے اختلاف کو چھوڑ کر کے آج بھی الحمدللہ اہل سنت والجماعت کا یہ متفقہ عقیدہ ہے کہ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد خلافت کا منصب خلافت اور جانشینی کا یہ مقام اور مرتبہ امت کے اندر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے اور یہ حق خلیفہ تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک سے زائد احادیث میں اس کی طرف اشارہ فرمایا امت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے پہلے پہلے تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیماری کے حالات ہوئے اور آپ کی حالت آپ کی طبیعت بگڑ گئی آپ کی صحت ناساز ہو گئی اس موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مسلے پر باقاعدہ کھڑے ہو کر کے انہوں نے امامت بھی کرائی ایک سے زائد مرتبہ یہ موقع پیش آیا اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں آپ کے جیتے جی ایک سے زائد واقعات پیش آئے روایتیں صحیح ہیں ان کے اندر موجود ہیں بخاری مسلم اور دیگر کتب سنن کے اندر موجود ہیں میرے بھائیوں
कि अगर किसी ने आकर के कोई बात कही और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाद में आने का वादा फरमाया कि बाद में आ जाना, बाद में मुझसे मुलाकात कर लेना, और अगर साहबी ने साहबिया ने ये कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आपके पास अगर मैं आऊं और आपको ना पाऊं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हो जाए, तो आप बताइए कि फिर मैं क्या करूं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बुढ़िया को कहा था फइन अतैतिनी वलम तजिदीनी फअती अबा बकर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि अगर तुम आना और जैसा कि तुम कह रही हो कि आऊं और तुमको आपको ना पाऊं, तो अगर वाकई ऐसी हालत हो जाए कि तुम आओ और मुझे ना पाओ, तो ऐसी सूरत में मैं नहीं रहूंगा लेकिन मेरे जानशीन अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद रहेंगे। इससे ज्यादा सराहत और क्या हो सकती है। बहरहाल मेरे भाइयों, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का मकाम मर्तबा उम्मत के अंदर मुसल्लम है, और ये ऐसा अकीदा है कि जिस अकीदे के लिए फजाइल और उसकी अल्लाह के नबी सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मनकबतें और उनका मकाम और उनका मर्तबा अल्लाह के कलाम की कई आयतों से साबित है। कई एक आयतें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम लेकर के अल्लाह की तरफ से आए तो उसका पस मंजर सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु है। एक से ज्यादा आयतें हैं अल्लाह के कलाम की, और उसका यह मौका नहीं है कि वो सारी बातें आपके सामने रखी जाए। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गो, एक उसूल हम और आप जानते हैं कि जब महबूब से दुश्मनी कोई करने लगता है, कोई महबूब से अजीज से प्यारे को प्यारे से नफरत करने लगता है, उसे गाली देना कोई शुरू कर देता है, तबर्रा करना शुरू कर देता है, तो उससे मोहब्बत करने वालों की मोहब्बत और ज्यादा बढ़ जाया करती है, गैरत और ज्यादा जाग जाती है, बेदार हो जाती है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हम और आप इस बात को अच्छी तरह से जानते हैं कि कुरान करीम के हवाले से अभी जो एक इतनी बड़ी बात कही गई कि सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने, उमर फारूक आजम ने, उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन ने, इन तीन खुलफाए राशिदीन ने अल्लाह के कलाम की आयतों में खुर्द बुर्द किया, उसमें तहरीफ से काम लिया, तब्दीली से काम लिया, और दंगा और फसाद और दुनिया के अंदर इजराम फैलाने के लिए उसके अंदर 26 आयतें शामिल कर दी जो अल्लाह के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर उतरे हुए कुरान के अंदर मौजूद नहीं थी। ये आयतें इन खुलफाए सलासा ने अल्लाह के कलाम के अंदर दाखिल कर दी। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गो, बात जज्बात की है, बात गैरत की है, बात अफसोसनाक भी है, लेकिन हम और आप अल्लाह के बंदो करम से उसूलों पर चलने वाले लोग हैं। अल्लाह के कलाम की आयतें, नबी का फरमान और उम्मत के सलफ की जिंदगियां, सीरतें हमें और आपको उसूल सिखलाती हैं। उसूल और जाब्ते की रोशनी में हम और आप जीते हैं। हमारा काम क्या है? हमारा काम यह है कि हम इस सिलसिले में उम्मत के अंदर जो गलत फहमियां फैलाई जा रही हैं, सिद्दी के कायनात का नाम लेकर के, उमर फारूक आजम का नाम लेकर के, उस्मान गनी का नाम लेकर के, ये जो मसला चल रहा है ये मसला कोई नया नहीं है। हाँ, अलग अलग मौजू लेकर के, अलग अलग इशूज पैदा करके, अलग अलग बखेड़े खड़े करके लोग आए दिन इस तरह की बातें पैदा करते हैं। मैं इस पर भी नहीं जाना चाहता मेरे भाइयों कि लोगों के अपने सियासी मफादात क्या हैं, लोगों के अपने मादी मफादात क्या हैं, इसके पीछे लोगों के क्या अहदाफ हैं, क्या अगराज हैं, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है। बहुत ज्यादा सवाल ये पैदा होता है कि ये मसला सिद्दीक अकबर के खिलाफ, उस्मान गनी, उमर फारूक आजम के खिलाफ ये बातें वो तबका जो शिया है, राफिजियों का तबका है, वो बहुत पहले से कह रहा है। उनका ये अकीदा है मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कि अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा बिला फसल हैं। ये उनका अकीदा है जो बातिल अकीदा है, जो झूठ अकीदा है, उनका अपना खुद साख्ता और बनाया हुआ अकीदा है। न इस पर कोई कुरान की आयत दलालत करे, न इस पर कोई सुन्नत दलालत करे, न इस पर खुद अली बिन अबी तालिब राजी हों, न उनके खानदान के लोग राजी हों, न आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हजरत फातिमा जो हजरत अली की जौजा है, न उससे वो राजी हों, न हजरत अली बिन अबी तालिब के बेटे मोहम्मद इब्नुल हनफिया जो दूसरी बीवी के बेटे हैं, मोहम्मद इब्न हनफिया के नाम से सब लोग उनको जानते हैं, इस बात का इम्तियाज करना मकसद था कि हजरत फातिमतु ज़हरा रजी अल्लाह तआला अन्हा की पत्न से नहीं है बल्कि हजरत अली की दूसरी बीवी है जो इब्न हनफिया कहलाती है, उनकी औलाद भी जिनका नाम मोहम्मद है।
उनसे मेरे भाइयों उनसे रिवायत है, उनसे रिवायत है, उन्होंने ये मसला बयान किया है, उन्होंने इस मसले को बयान किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हदीस बयान फरमाई, हजरत अली बिन अबी तालिब की खिलाफत के सिलसिले में, अबू बकर सिद्दीक, उमर, उस्मान की खिलाफत के सिलसिले में बड़ी वजाहत से रिवायत मौजूद है, बड़ी वजाहत से रिवायत मौजूद है। हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा उनसे कि ये बताओ कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद पहले खलीफा कौन है। खुद मेरे भाइयों मोहम्मद इब्नुल हनफिया जो हजरत अली नबी तालिब के साहबजादे हैं, बेटे हैं, वो खुद कहते हैं अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। उनके बाद कौन है? कहते हैं उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। उनके बाद कौन है? उसके बाद उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं। एक दूसरी रिवायत के अंदर ये है कि पूछने वाले ने पूछा कि सबसे ज्यादा महबूब कौन है, सबसे ज्यादा प्यारा कौन है, सबसे ज्यादा उम्मत में अफजल कौन है? जवाब दिया अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु। कहा सुम्मा मन, फिर कौन? कहा हजरते उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु। उसके बाद कहते हैं कि मैं ये सोचने लगा कि कहीं उसके बाद उस्मान का नाम न ले लें, तो मैं कहने लगा नहीं आप उसके बाद आप। कहा नहीं, उस्मानी गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु। और कहा आप? तो कहा मैं तो मुसलमानों में से एक इंसान हूं, मुसलमानों में से एक आदमी हूं, मैं मुझे इस फेहरिस्त में ना लाओ। इस्माने की हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से और दीगर बहुत सारे सहाबे किराम से रिवायतें मौजूद हैं। मेरे भाइयों, ये जो मसला अभी आया है कुरान करीम के हवाले से, इसके पीछे बहुत सारे मफादात हो सकते हैं, बहुत सारे मकासिद हो सकते हैं। मेरे भाइयों, आज दुनिया के अंदर हम और आप जानते हैं कि दुनिया की सारी कौमें इस्लाम को, मुसलमानों को दहशतगर्द से जोड़ने की पूरी कोशिश कर रही हैं। हर हर चीज को दहशतगर्दी से जोड़ा जा रहा है, दंगे से, फसाद से, किसी भी तरीके से मासूमों को, बेगुनाहों को, बेकसूरों को, नौजवान मुसलमानों को, मेरे भाइयों, किसी भी तरीके से कोशिश करके उनको दंगे और फसाद का हिस्सा बनाने की कोशिश की जाती है। यह मसला पूरी दुनिया के अंदर चल रहा है। तो इस्लाम और मुसलमान, इस्लामिक टेररिज्म, मुसलमानों को टेररिस्ट कहा जा रहा है, यह मुख्तलिफ ममालिक के अंदर मुख्तलिफ तरीकों से चल रहा है और उसके लिए कोशिशें भी चल रही हैं। ये जो रवैया अभी आपने देखा है और इस वक्त सारी दुनिया के अंदर मुसलमानों में आग लगी हुई है, मेरे भाइयों, कुरान करीम के खिलाफ, सिद्दीक अकबर के खिलाफ, उमर फारूक आजम उस्मान के खिलाफ, और मेरे भाइयों ये एतराज और ये बात कि अल्लाह के कलाम की आयतों में 26 आयतें इजाफी डाल दी गई हैं जिससे दहशतगर्दी फैल रही है, जिससे आतंक को बढ़ावा मिलता है, और ये आयतें निकाल देनी चाहिए, ये जो मसला है ना, ये मसला मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, खाली इसका ताल्लुक सिद्दीक अकबर, उस्मानी उमर बिन खत्ताब और उस्मानी गनी से नहीं है। ये इल्जाम अल्लाह की किताब की तहरीफ का मसला है, ये इल्जाम हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर भी है कि आपने कैसा जानशीन अपना बनाया अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु को, जिन्होंने खुर्द बुर्द से काम लिया, फिर उसके बाद दूसरा खलीफा जो आया उसने भी उसी खुर्द बुर्द को जारी रखा, उसके बाद तीसरा जो आया उस्मानी गनी, उन्होंने भी इसको जारी रखा। ये मसला, ये इल्जाम अल्लाह तबारक तआला की किताब के ऊपर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर और खुद अल्लाह तबारक तआला के ऊपर भी पहुंचता है, क्योंकि अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई भी बात आपका कोई भी फरमान वही के जरिए से हुआ करता है। वमा यंतिकु अनिल हवा, आप अपनी ख्वाहिशात से कुछ नहीं बोलते, इन हुवा इल्ला वहयु युहा, आप जो भी बोलते हैं वही के जरिए से बोलते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने खिलाफत के लिए, जानशीनी के लिए अबू बकर सिद्दीक को मुंतखब कर लिया, कैसे मुंतखब किया? आपने क्यों इशारे दिए उम्मत को? इसलिए आपने इशारे दिए कि अल्लाह की तरफ से आपको इशारा था, आपको वही के जरिए से बतलाया गया था, इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको खिलाफत का, जानशीनी का मकाम अता फरमाया, वरना आप ऐसा नहीं कर सकते थे मेरे भाइयों। और आप जान सकते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की खैरखाही, अमानत, दयानत और उम्मत के सिलसिले में फिक्रमंदी, मेरे भाइयों ये मारूफ है अल्लाह के फज़ल करम से, सीरत की किताबें इसकी मिसालों से भरी पड़ी हुई हैं। तो ये मसला ये नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ खुलफाए सलासा के खिलाफ इल्जाम है, ये इल्जाम अल्लाह की किताब पर है, तहरीफ का दावा किया जा रहा है। इससे कतई नजर मेरे भाइयों कि तहरीफ का काम, कुरान करीम में खुर्द बुर्द करने का काम, कुरान करीम के अल्फाज को बदलने का, उसकी तफसीर को बदलने का, उसके मानी को बदलने का काम जो है, ये काम अगर दुनिया में किसी ने किया है इस्लाम से निस्बत रखने वाला फिरका और तबका,
तो दुनिया में सिर्फ एक ही तबका है जो राफिजी कहलाता है, शिया कहलाता है। इसके सिवा इस्लाम के नाम लेवाओं में अल्लाह और किताब और रसूल और आले बैते रसूल का नाम लेने वाला एक ही तबका दुनिया के अंदर है, जिससे कुरान करीम के अंदर लफ्जी, मानवी, तफसीरी और ऐसे ही मेरे भाइयों हर एतबार से तहरीर से काम लिया। इनकी किताबें मौजूद हैं, इनके हवाले मौजूद हैं। एक एक लफ्ज को अलग अलग माना दिया गया, एक एक लफ्ज को बदला गया। वही रवैया जो अहले किताब यहूद और नसारा का था, जो उन्होंने अपनी किताबों के साथ किया, तौरात के साथ, इंजील के साथ, खुर्द बुर्द से काम लिया। युहर्रिकून अल-कलिमा अम मवादिअही, अल्लाह की कलाम की आयतों को इधर उधर बदला, इधर से उधर, उधर से इधर, अल्फाज बदले, मानी बदले। वही रवैया, वही वतीरा, यहीं से निकलने वाले लोग। शियत राफिजियत कहां से निकली है? ये यहूदियत के कोप से निकली हुई है मेरे भाइयों। तारीख पढ़ करके देखो तो पता चल सकता है कि ये कहां से निकले हुए हैं। वही रवैया चल रहा है। अल्लाह की किताब के अंदर तहरीफ का काम इन लोगों ने किया है, और इसकी दलीलें शुमार से बाहर है मेरे भाइयों, शुमार से बाहर है। अगर कोई मजीद तफसीलात के लिए जानना चाहे तो कोई बहुत ज्यादा लंबी लंबी किताबें पढ़ने की जरूरत नहीं है। अल्लामा एहसान अली ज़हीर रहमतुल्लाहि अलैह की किताब अशियातु व सुन्ना, अशियातु व कुरान, ये दो किताबें अगर आप पढ़ लें तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उनकी सारी तारीख और सारी हिस्ट्री निकल करके आ जाएगी। उसके अलावा और बहुत सारी किताबें हैं तारीख के अंदर, जो बड़ी बड़ी किताबें हैं, कई कई जिल्दों में लिखी गई। मेरे भाइयों, मैं कहने ये चाहता हूं आपके सामने कि अल्लाह के कलाम, अल्लाह के नबी के फरमान की रोशनी में ये मसला पूरे तौर पर मुतहक्कक है, यकीनी है कि खिलाफत राशिदा पर जबान दराजी करना, कलम चलाना, हर्फ गिरी करना, ये कुफ्रिया अमल है मेरे भाइयों। क्योंकि इल्जाम खुलफाए राशिदीन तक नहीं जाता, इल्जाम अल्लाह की किताब तक जाता है, इल्जाम अल्लाह के नबी तक जाता है, इल्जाम रब्बे जुल जलाल तक जाता है। क्योंकि सारा निजाम जो चल रहा है वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से चल रहा है। और ये वो मसला है जो मसला दीन इस्लाम का असासी मसला है, दीन इस्लाम का बुनियादी मसला है। मैं कहता हूं सिद्दीक अकबर ने अगर खिलाफत छीन ली उमर हजरत अली बिन अबी तालिब से, तो उनके बाद क्यों उन्होंने दावा नहीं किया? अगर कोई दावा है तो पेश किया जाए। अगर उनकी वफात 2.5 साल के बाद हो गई, 10 साल तक उमर बिन खत्ताब खलीफा बनाए गए, खलीफा थे और तारीख इस्लाम का सबसे रोशन दौर माना जाता है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, ये सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के बाद खलीफा हुए, हजरत अली ने क्यों अपना हक नहीं मांगा कि मेरे पास दलीलें हैं, मुझे खलीफा होना चाहिए? आप लोगों ने गसब किया, अबू बकर सिद्दीक ने गसब कर लिया, मैं खामोश रहा। अब तुम गसब करने जा रहे हो, मैं खामोश नहीं रह सकता। क्यों दावा नहीं किया? क्यों अपना हक नहीं मांगा? क्यों किताब और सुन्नत के खिलाफ वर्जी करवाई? सवाल ये पैदा होता है। ये इल्जाम खुद हजरत अली के ऊपर भी लगता है कि अगर वो हक गो थे और मोहम्मद रसूलुल्लाह और उसके बाद अली खलीफतुल्लाह व खलीफत रसूलुल्लाह बिला फसल, जैसा कि ये कहते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत की गवाही और उसके बाद खिलाफत की गवाही हजरत अली के बारे में कि वो अल्लाह के खलीफा हैं, रसूल के खलीफा हैं, बिला फसल, यानी बीच में गैप नहीं है। खलीफा तो हुए ही वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, लेकिन चौथे खलीफा हुए, लेकिन ये कहते हैं बिला फसल, बगैर गैप के, यानी अल्लाह के नबी के बाद खलीफा किसको बनना था? अली बिन अबी तालिब को बनना था। क्यों हक नहीं मांगा अबू बकर सिद्दीक के इंतखाब के टाइम पर? क्यों नहीं हक मांगा उमर बिन खत्ताब के टाइम पर? क्यों नहीं हक मांगा हजरत उस्मान गनी के टाइम पर? क्यों नहीं मांगा मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों? ये तो हक गोई से खामोशी है, और हक से खामोशी अख्तियार करना ये कोई अच्छा सेवा नहीं है, किसी मुसलमान का सेवा नहीं है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, कहने का मतलब यह है कि ये इल्जाम जो लगाया गया, ये जो तुहमत लगाई गई खुलफाए राशिदीन के ऊपर कि इन्होंने कुरान करीम के अंदर तहरीफ किया, 26 आयतें गढ़ करके डाल दी, बना दिया। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हजरत सिद्दीक अकबर कौन है? सिद्दीक अकबर कौन है मेरे भाइयों? कौन है? अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद उम्मत के अंदर इनसे ज्यादा अफजल कोई नहीं। दुनिया के अंदर जो अंबिया अलैहिस्सलाम का तवील सिलसिला चला है, उनको अगर अलग कर दें आप, नबूवत के बाद पूरी कायनात में, पूरी इंसानियत में अगर सबसे ऊंचा मकाम किसी को हासिल है तो वह सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु है, सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह। यही वजह है अल्लाह के कलाम की आयात के अंदर, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन के अंदर, और उम्मत के चीदा बरगजीदा लोगों के जो अकवाल और फरामीन है आज तक और क्यामत तक, मेरे भाइयों, जितनी फजीलत सिद्दीक अकबर की साबित है, दुनिया में किसी और इंसान के बारे में उम्मत के अंदर साबित नहीं है। इसी तरीके से जितनी फजीलत हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के खानवादे की साबित है, आपके खानवादे की फजीलत
उतना फजीलत किसी और खानदान की नहीं है अल्लाह के दीन के अंदर, अल्लाह की शरीयत के अंदर। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, हमने आपके सामने वायत करीमा पढ़ी है। अल्लाह तबारक तआला फरमाता है इल्ला तंसुरूहु फकद नसरहुल्लाह इज अखरजहु अल्लदीन कफरू सानियस नैनी धुमा फिल गार। अल्लाह तबारक तआला ने नक्शा खींचा है, सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला का तज़किरा किया गया, सानियस नैनी धुमा फिल गार, ये दो में से दूसरे थे, एक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दूसरे आपके यार गार सिद्दीक कायनात रजी अल्लाह तआला का तज़किरा कर रहा है अल्लाह तबारक तआला। इज यकूलु ली साहिबी, साहिब साहिब से कहता है, जिगरी दोस्त, जिगरी दोस्त से कहता है, साथी साथी से कहता है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देते हैं ला तहज़नी इन्नल्लाह मअना, गम न करो अल्लाह तबारक तआला हमारे साथ है। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, इसी तरीके से और अल्लाह के कलाम की कितनी आयतें हैं, वसयुजन्नबुहा अल-अत्क़ा अल्लज़ी यूती मालहू यतज़क्का वमा ली अहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा, सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के बारे में नाज़िल हुई, वल्लज़ी जाअ बिस-सिद्क़ि वसद्दक़ा बिही इला आखिर आया, आयत करीमा सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु के बारे में नाज़िल हुई है। कितनी आयतें हैं मेरे भाइयों, तकरीबन 6-7-8 मुस्तकिल आयतें अल्लाह तबारक तआला ने सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की फजीलत में उतारी है, उनकी मनकबत साबित होती है, उनकी शान का पता चलता है। वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगरी दोस्त, जिनकी फजीलत का आलम यह था कि मिंबर पर खड़े होकर के हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आशरतुन फिल जन्नत, 10 सहाबा मेरे 10 साथी जन्नती हैं, 10 सहाबा जन्नती हैं। आपने फरमाया अबू बकर फिल जन्नत, उमर फिल जन्नत, व उस्मान फिल जन्नत, अली फिल जन्नत, तलहा फिल जन्नत, व ज़ुबैर फिल जन्नत इला आखिर अशरा, 10 सहाबे किराम का नाम लेकर के, और फहरिस्त में सबसे पहले किसका नाम था, सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु का। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से सिद्दीक अकबर को पहली फहरिस्त के सबसे आगाज में जन्नती होने की शहादत दी जा रही है। वो जन्नत में हैं, जन्नत में जाएंगे नहीं कहा गया, यकीन साबित करने के लिए, इतना यकीनी है, इतना यकीनी है सिद्दीक का जन्नत में जाना, इन आशरे मुबशरा का जन्नत में जाना इतना यकीनी है कि मेरी उम्मत के लोगों समझो कि वो जन्नत में है, जन्नत में है वो, इतना यकीनी समझो। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी की जबान से सिद्दीक अकबर को जन्नती बनाया जा रहा है, जन्नत में कहा जा रहा है, और राफिजी की बदबूदार जबान ये कहती है कि सिद्दीक अकबर ने कुरान करीम के अंदर 26 आयतें दाखिल कर दी हैं, और वो भी आयतें दुनिया में दंगा, दुनिया में फसाद, दुनिया में इजराम और दुनिया के अंदर आतंक को बढ़ावा देने वाली आयतें हैं। कितना बड़ा इल्जाम है मेरे भाइयों, इससे ज्यादा संगीन इल्जाम क्या हो सकता है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है मेरे भाइयों कि उसके बावजूद भी इंसान को गैरत नहीं आती है। न जाने कैसे मफादात हैं, सियासी मफादात, मादी मफादात, समाजी मफादात, और लोगों के अपने तहफुजात क्या क्या हैं। अल्लाह तबारक व तआला ही ऐसे लोगों से निमट सकता है। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ एक मौके पर जब आप उहुद पर चढ़े, उहुद पहाड़ी पर आप चढ़े, आप अलैहिस्सलाम के साथ तीनों सहाबे किराम थे, चौथे हजरत अली बिन अबी तालिब उस मौके पर नहीं थे, ये तीन आपके साथ थे, आपके साथ अबू बकर थे, आपके साथ उमर थे, आपके साथ उस्मान थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ये चारों उहुद पहाड़ी के ऊपर चढ़े, फरजफ बिहिमुल जबल, तो उहुद पहाड़ लरज गया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जब देखा कि उहुद लरज गया तो आपने फरमाया उस्बुत उहुद, उहुद थम जा, उहुद ठहर जा, उहुद रुक जा, फइन्नमा अलैका नबीयुन व सिद्दीकुन व शहीदान, क्योंकि तेरी पुश्त के ऊपर एक नबी है, एक सिद्दीक है और दो शहीद हैं। अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबान से आपका नाम, आपका लकब सिद्दीक सुनने में आ गया। सिद्दीक ये अल्लाह के कलाम की आयत करीमा की दलील है, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क व सद्दक़ बिही, सिद्क लाने वाले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और तस्दीक करने वाले सिद्दीक का मकाम हासिल करने वाले अबू बकर सिद्दीक अब्दुल्लाह बिन उस्मान तैमी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह के अल्लाह का कलाम सिद्दीक कहता है, नबी की सुन्नत सिद्दीक कहती है, और राफिजी कहता है कि ये खाइन थे, ये बेईमान थे, ये बददियानत थे, कुरान में तहरीफ करने वाले थे, कुरान करीम के अंदर 26 आयतों का इजाफा करने वाले थे। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, अब ये मौका आ चुका है। हमने अर्ज किया कि जब महबूब को गालियां दी जाए तो मोहब्बत जाग उठती है,
मोहब्बत ताजा हो जाती है। मौका है सिद्दीक अकबर की सीरत को पढ़ो, उनके सीरत के नमूनों को निकाल करके उम्मत के सामने पेश करो, उनकी अमानत, उनकी दयानत, उनकी सच्चाई और दीन इस्लाम के लिए उनकी खिदमत को, उनकी कुर्बानी को पेश करो। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, दुनिया में ऐसा मकाम शायद किसी को हासिल ना हुआ हो जो मकाम अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से सिद्दीक अकबर को दिया गया। सिद्दीक अकबर के बारे में अल्लाह के नबी ने फरमाया, इस उम्मत के ऊपर, इस उम्मत के लिए, दीन के लिए, जिहाद के लिए, अल्लाह की तौहीद के नशोनिशात के लिए उम्मत के अंदर बहुत सारे लोगों की कुर्बानियां हैं, बहुत सारे लोगों की कुर्बानियां, वक्त की कुर्बानी है, माल की कुर्बानी, जान की कुर्बानी, हर तरह की कुर्बानियां लोगों ने दी है। लेकिन जो कुर्बानी मेरे साथी ने, मेरे जिगरी दोस्त सिद्दीक अकबर ने दिया है, वो कुर्बानी दुनिया में किसी ने नहीं दिया है, किसी ने नहीं दिया है। मेरा साथ निभाने में जो किरदार सिद्दीक का है, वो मेरी उम्मत में किसी और का नहीं है। और मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मैं आपको क्या बताऊं, राफिजी और राफिजियत का दौर है ये मेरे भाइयों। आजकल लोगों की जबानें खुल रही हैं, वो इंजीनियर जो है जो बहुत ज्यादा फेमस है, हमारे नौजवान भी बहुत बहुत, मेरे भाइयों मैं आपको क्या बताऊं, ये नौजवान समझने को तैयार नहीं है। नौजवानों का मसला ये है कि इन्हें अगर कोई बात समझाई जाए तो इन्हें लगता है कि हम किसी के अगेंस्ट में, किसी की मुखालफत में कोई महाज खड़ा कर रहे हैं, या कोई कंपटीशन है, कोई मुकाबला आराई है, कोई तनाफुस है। मेरे भाइयों, कोई तनाफुस नहीं है, और गैरत है ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की दीन के सिलसिले में, गैरत अल्लाह की किताब के सिलसिले में, गैरत अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के सिलसिले में, उम्मत के सलफ सहाबे किराम की मक्के मकाम व मर्तबे और उनकी अजमत व मनकबत को संभालने के लिए गैरत है। ये सारी बातें कही जाती हैं। उसने भी कहा था ये, आज इस राफिजी ने कह दिया और मीडिया के सामने इंटरव्यू में कह दिया, सारी दुनिया में आग लग गई। लेकिन वो इंजीनियर जिसको सुबह शाम नौजवान सुनते हैं, सुबह शाम हमारे नौजवान सुनते हैं और उसको कहते हैं कि दलीलों से बात करता है, आयतें पढ़कर के सुनाता है, बुखारी और मुस्लिम की हदीसों के हवाले पेश करता है, उलमा उनसे नफरत करते हैं, उलमा उनसे कंपटीशन करते हैं। मेरे भाइयों, इससे बड़ा भी इल्जाम इल्म पर और उलमाए किराम पर कुछ नहीं हो सकता। मैं आपको बताना चाहता हूं क्यों बिलबिला रहे हैं आज, बिलबिलाते क्यों है आज, सिद्दीक पर इल्जाम लगा। मैं सिद्दीक का नाम इसलिए ले रहा हूं, इंशाल्लाह अल्लाह ने तौफीक दी तो उमर फारूक आजम की सीरत पर भी बात करेंगे, उस्माने गनी की सीरत पर भी बात करेंगे, अली बिन अबी तालिब के बारे में बात करेंगे और अशरे मुबशरा की सीरत पर इंशाल्लाह तबारक व तआला बात करेंगे, इंशाल्लाह तबारक व तआला। लेकिन ये मसला यहां से शुरू होता है कि कुरान करीम अल्लाह के नबी पर उतरा और नबूवत का सिलसिला खत्म हो जाने के बाद सबसे पहला तबका जो खिलाफत के नाम पर पहला नाम जो आया वो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का आया। अगर तहरीफ का नाम किसी ने लिया तो ये तहरीफ का इल्जाम सबसे पहले किस पर आता है, सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ऊपर आता है। उमर का बाद में आएगा, उस्मान का बाद में आएगा, सबसे पहले अगर किसी का नाम आता है तो सिद्दीक अकबर का आता है। मैं ये कहना चाहता हूं, राफिजी ने मीडिया के सामने कह दिया, पूरी दुनिया में आग लग गई, लेकिन उसको, उस इंजीनियर को जिसको अकीदत से मोहब्बत से सुबह शाम सुनते हो, उसकी क्लिप कोट कोट करके मेरे भाइयों दुनिया में फैलाते हमारे नौजवान, उसके बारे में क्यों नहीं गौर करते कि वो क्या कहता है। उसने भी कहा था कि सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु को खुद अपनी खिलाफत के बारे में इत्मीनान नहीं था, उनकी खिलाफत गलत थी और उस गलती का उनको खुद एहसास था। यहां तक वो कहता है कि अगर सिद्दीक अकबर जिंदा होते तो उनको अपनी जिंदगी में अगर सबसे ज्यादा किसी गलती पर अफसोस होता तो उनके उम्मत के सबसे पहले खलीफा बनने का अफसोस होता। खून के आंसू रोते कहता है, वो कहता सिद्दीक अकबर जिंदा होते तो अपनी खिलाफत के सिलसिले में उन्हें खून के आंसू रोना पड़ता, वो खून के आंसू रोते कि मैंने कितनी बड़ी गलती की है कि मैंने उम्मत के अंदर खलीफे अव्वल का मकाम ले लिया। ये जबान राफिजियत की जबान है कि नहीं है मेरे भाइयों? इस पर कोई क्यों नहीं बिलबिलाता? मीडिया के सामने इंटरव्यू दे दिया, हमारे मुल्क के अंदर है, हम जानते हैं कि इसका उसका, इस बोर्ड का उस बोर्ड का चेयरमैन था, जिम्मेदार था, तो हमने पता लगा लिया, मालूम है कि कौन है, वो बिलबिलाना शुरू हो गए। मेरे भाइयों, अगर वो ये कहता है कि अगर सिद्दीक अकबर जिंदा होते तो अपनी खिलाफत की गलती पर वो खून के आंसू रोते, तो आप बताइए कि ये इल्जाम सिद्दीक अकबर पर क्या कोई मामूली इल्जाम है? लेकिन इस पर किसी की सर पे चूड़ी नहीं उठती, कोई फिक्र नहीं करता, कोई नहीं सोचता क्या मसला है। मेरे भाइयों, वो राफिजियत फैला रहा है सुबह शाम सारी दुनिया के सामने, खिलाफत राशिदा को कंडम कर रहा है, आले बिन अबी तालिब का नाम ले लेकर के, आले बैत रसूल का नाम लेकर के वो अपनी वाहवाही और अपनी राफिजियों से हिमायत हासिल कर रहा है।
आपको बताऊं, मैं अभी मैं बात कर रहा था आपके सामने, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जितना एहसान दीन के सिलसिले में, मेरा साथ निभाने के सिलसिले में, मेरी दोस्ती और मेरी हिमायत और मेरा दिफा करने के सिलसिले में जितना कारनामा बड़ा सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु का है, उतना उम्मत में किसी का नहीं है। ये अल्लाह के नबी ने फरमाया था ना, इन्ना अमन नसी अलैया फी मालिही व सुहबती अबू बकर, पूरी इंसानियत में सबसे ज्यादा मुझ पर एहसान करने वाला, माल खर्च करके या मेरी दोस्ती निभा करके, मेरा दिफा करके अगर किसी का सबसे बड़ा एहसान है तो अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का है। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि मैं सबका एहसान चुका सकता हूं लेकिन सिद्दीक का एहसान अल्लाह तबारक तआला ही चुका सकता है। इतना ऊंचा मकाम है। और क्या कहता है वो मेरे भाइयों, कहता है कि खून के आंसू रोते, और क्या कहता है, कहता है हजरत उमर बिन खत्ताब रजी, कहता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोस्ती का मसला, आपकी हिमायत का मसला, आपका डिफेंस करने का मसला, ये जो मसला है इसको समझाते हुए कहता है, कहता है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके भाई हजरत हारून अलैहिस्सलाम, मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने कहा फिरौन फिरौनियों के पास जाओ, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह के नबी, अल्लाह तबारक तआला मुझे डर लगती है, मुझे कत्ल ना कर दें, एक तो मैं किबती को मारने की वजह से मैं गलती भी कर रहा हूं और उसके अलावा मुझे डर लग रही है, मेरी जबान नहीं चल रही है इसलिए मुझे डर लग रही है, अल्लाह तबारक तआला हजरत हारून को, मेरे भाई हारून को भी नबी बना दे ताकि वो मेरे मददगार बन जाए, मेरे हिमायती बन जाए, मेरे सपोर्टर बन जाए। वो कहता है मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, वो कहता है कि जिस तरीके से मूसा के सबसे बड़े सपोर्टर और हमदर्द और दिफा करने वाले और आपके मिशन को मजबूती कर देने वाले जितना बड़ा किरदार हजरत हारून अलैहिस्सलाम का था, उतना बड़ा किरदार इस उम्मत में, उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में किसी का नहीं है। वो मकाम जो मूसा के साथ हारून का था, वो मकाम नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, वो मकाम ना सिद्दीक का है, वो मकाम ना उमर फारूक आजम का है, ना वो मकाम हजरत उमर बिन हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु का है। अगर वो मकाम जो हारून अलैहिस्सलाम का मूसा के साथ में था, वो मकाम अगर दुनिया में किसी को हासिल है तो हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु को हासिल है। लेकिन इस पर कोई नहीं बिलबिलाता, इस पर कोई आवाज नहीं उठाता, इस पर कोई बायकॉट नहीं करता, इसके खिलाफ कोई नहीं लिखता नहीं बोलता। क्यों मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, ये कैसा दिफा है हमारा, ये कैसी गैरत है सहाबे किराम के बारे में, कैसा दिफा हमारा, ये हमारे दिफा का अंदाज कैसा है, क्यों आखिर हम ऐसा करते हैं मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों। तो हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला का मकाम बहुत अजीम है और ये जबानी चलती रहेगी, आप ये ना समझें कि कोई ये अव्वल दौम और आखिर है, ये सिलसिला चलता रहेगा और बढ़ता जाएगा, कुर्बे क़यामत ये सिलसिला बढ़ेगा और नए नए चेहरे आएंगे इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों के खिलाफ इस तरह की बातें और मुसलमात के खिलाफ, अकीदे जो मुसलमात है दीन इस्लाम के, उसके खिलाफ जबान दराजियां की जाएंगी। मैं खासतौर पर मैं आपकी आपकी तवज्जो इस तरफ मेरे भाइयों मबजूल करना चाहता हूं, इस तवज्जो आपकी दिलाना चाहता हूं कि इस सिलसिले में सबसे बड़ा जो हमारी जिम्मेदारी का काम है, वो काम यह है कि हम इस मौके पर खास तौर पर इस मौके को गनीमत समझें और हजरत खुलफाए राशिदीन अबू बकर उमर उस्मान अली रजी अल्लाह तआला अन्हु मजमईन की सीरत, उनका मकाम, उनकी आपस की मोहब्बतें और जो बात कही जा रही है, इल्जाम जो लगाए जा रहे हैं, इसका दिफा इल्म की रोशनी में किया जाए, उनके अंदर जो किताबुल्लाह के अंदर तहरीफ के मसाइल मौजूद हैं और पूरी दास्तान है मेरे भाइयों, दास्तान है, पूरी पूरी किताबें सौ कई कई सौ सफहात पर लिखी जा चुकी हैं, कुरान करीम के अंदर तहरीफ करने का काम मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों किसने किया है, ये रवाफिज ने किया है, शियों ने किया है, जो अपने आप को आले बैते रसूल का हिमायती करार देते हैं। कैसी मोहब्बत है आले बैते रसूल से, आले बैते रसूल का नाम लेते हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सौजा हजरते आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा, जिनका नाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत के एतबार से सबसे पहले लिया था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया, आपसे पूछा मन अहब्बुन नासी इलैक, ऐ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में सबसे ज्यादा प्यारा कौन है, सबसे ज्यादा महबूब कौन है, आपको सबसे ज्यादा दुनिया में अजीज कौन है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आयशा, मुझे सबसे ज्यादा अगर अजीज दुनिया में कोई है तो वो हजरत आयशा बिनती अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हुमा है। मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, सिद्दीका बिनते सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हा, जो हबीबा हबीबा अल्लाह तबारक तआला की फ़ज़्ल व करम से वो अल्लाह के हबीब की हबीबा बनाई गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूसरा सवाल किया गया, ए अल्लाह के नबी व मिन रिजाल, मर्दों में सबसे ज्यादा प्यारा कौन है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसका नाम लिया, आपने फरमाया अबूहा, औरतों में सबसे ज्यादा प्यारा कौन है,
आयशा रजी अल्लाह तआला और मर्दों में सबसे ज्यादा प्यारा कौन है? उसके वालिद हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला। मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, बहुत सारी बातें हैं कहने की, बहुत सारी बातें हैं आपके सामने पेश करने की, बस ये एक तमहीद है, एक मजमून का आगाज है जो आपके सामने किया गया है, क्योंकि सिद्दीक की जिंदगी इतनी अजीम है, इतनी अजीम जिंदगी है मेरे भाइयों। और मैं आपको बताऊंगा इंशाअल्लाह तबारक व तआला कि सिद्दीक अकबर की सीरत का कितना गोशा अजीम है, कोई भी पहलू आपको जिंदगी का ऐसा नहीं मिलेगा जिसमें सिद्दीक अकबर आइडियल ना हो, उम्मत के आइडियल है, कोई भी गोशा उनका ले लिया जाए, कोई भी मसला सिद्दीक अकबर आइडियल है। मेरे भाइयों, ये मकाम था, इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से आपको अल्लाह के नबी का खलीफा बना दिया, जानशीन बना दिया। मेरे भाइयों, अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हालात को सामने रखने की तौफीक अता फरमाए, जहां से जरासीम निकलते हैं सब पर बारीक नजर रखने की तौफीक अता फरमाए। किसी का चेहरा अलग है, अकीदा वही है, तो अकीदा देखो, अकीदा चेहरा न देखो। किसी ने पगड़ी लगा रखा है, किसी ने स्टेज सजा रखा है, किसी ने किताब और सुन्नत के गट्ठर जमा कर रखे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो हक है। हक की दलील, हक की दलाइल है मेरे भाइयों, हक के दलाइल से पहचानो। राफिजियत की जबान बोलती है, राफिजियत का अकीदा बोलता है, चेहरा कोई भी हो सकता है, नाम कोई भी हो सकता है। इसलिए समझो इस फितने को समझो, इस्लाम के खिलाफ ईशा गवानी, कुरान करीम के खिलाफ साजिश है। हम कहां पड़े हुए हैं कि यहूदी ईसाई मेरे भाइयों कार्टून बना बना करके, तस्वीरें बना बना करके मजहब का खेज अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन कर रहे हैं, कुरान करीम की तौहीन कर रहे हैं, हजरत सहाबे किराम की तौहीन कर रहे हैं। हम समझते हैं कि यही हमारे दुश्मन है। नहीं मेरे भाइयों, अंदर का दुश्मन ज्यादा खतरनाक है, ये मारे आस्तीन है। इन्हें समझो और अपने इन महबूबों की जिंदगियों को, उनकी सीरत को दुनिया के सामने आम करो। सिद्दीक अकबर का किरदार दुनिया के सामने आम करो, उमर फारूक आजम की सीरत को दुनिया के सामने आम करो, उस्मान गनी का मकाम दुनिया के सामने आम करो, और उसी नहज पर चलते रहे हजरत अली बिन अबी तालिब रजी अल्लाह तआला अन्हु। हमारे यहां कोई फर्क नहीं है मेरे भाइयों, सहाबियत का मकाम, सहाबियत का दर्जा और शर्फ सबके साथ यकसा लगा हुआ है। हमने कभी कोई तफरीक नहीं की है सहाबियत के मकाम के एतबार से, और जो कुछ फजाइल है अल्हम्दुलिल्लाह वो साबित है, लेकिन दर्जा मकाम और मर्तबे में तब जो तफावत है, वो तफावत यही है मेरे भाइयों कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दुनिया में जितने अंबिया तशरीफ लाए हैं उनके बाद कायनात में अगर कोई सबसे ऊंचे मकाम का मालिक है तो सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनके बाद उमर, उसके बाद उस्मान, और उसके बाद अली बिन अबी तालिब, और उसके बाद बकिया आश्रय मुबशरा जितने हैं छह, ये सबके सगी दर्जा है मेरे भाइयों। तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें वक्त और हालात की रोशनी में अपने अकीदे, अपने मनाहिज मनहज और अपने मुकद्दसात को समझने की तौफीक अता फरमाए। सहाबा का मकाम, सहाबा का दर्जा ऐसा है कि इसमें अगर उंगली उठाई गई, अगर ये मामला फैलाने की कोशिश कोई करता है कि कुरान करीम में सहाबा ने तहरीफ किया है, और मौका नहीं बात बताऊंगा मैं इंशाअल्लाह तबारक व तआला कि सहाबे किराम में सिद्दीक अकबर ने हालात की नजाकत को देखते हुए, सहाबे किराम बड़ी तादाद में बड़े बड़े हुफाज और कुर्रा मैदान कारजार में, मैदान जिहाद में शहीद हो रहे थे, और खतरा था कि सीनों के अंदर कुरान है और ये मुजाहिदीन कुरान के साथ दफन हो जाएंगे तो कुरान करीम की आयतें कहीं ना कम पड़ जाए, खो ना जाए कहीं, और मसला पैदा ना हो जाए। मेरे भाइयों, पूरी उम्मत के साथ सिद्दीक अकबर का एहसान था, अल्लाह तबारक तआला ने ये मकाम उन्हें अता फरमाया कि कुरान करीम को जमा करने का इंतजाम फरमाया। हजरत सैयद इब्ने साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु को ये जिम्मेदारी दी, टीम बनाई कि कुरान करीम को जमा किया जाए, जहां जहां जिसके पास सीने में है, चमड़ों पर लिखा हुआ है, कपड़ों पर लिखा हुआ है, और खजूर की छालों पर लिखा हुआ है, चमकते पत्थरों पर, चिकने पत्थरों पर लिखा हुआ है, सबको इकट्ठा किया जाए, कुरान करीम को मुरतब किया जाए। ऐसा ना हो कि कुरान करीम की कोई आयत किसी हाफिज कुरान के सीने में हो और वो मैदान कारजार में शहीद हो जाए और वो आयत करीमा न रह जाए। मेरे भाइयों, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान की जिम्मेदारी, हिफाजत की जिम्मेदारी ली है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफिज़ून, हमने ही कुरान उतारा है, हम ही उसकी हिफाजत की जिम्मेदार है। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला ने सिद्दीक अकबर को खड़ा किया दुनिया में सबसे पहले, पूरी कायनात में सबसे पहले, जिन्होंने कुरान करीम को अल्हम्दुलिल्लाह जमा करवाया, और उसके बाद ये शरफ
اللہ کے فضل و کرم سے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دوسرا ملا کہ انہوں نے باقاعدہ سارے جو قرآن کریم کے نسخے تھے اور آیتیں تھیں اس میں جو بتا اوقات پڑھنے میں قرت میں اختلافات ہو جایا کرتے تھے اس کو ختم کر کے الحمدللہ ایک مصحف جس کو مصحف عثمانی کے نام سے جانا جاتا ہے الحمدللہ اسے مرتب کیا اور قریش کی زبان پر قرآن کریم نازل ہوا ہے اور قریش کی زبان کا اعتبار کرتے ہوئے ایک مصحف کا نسخہ اکٹھا کروایا اور اس کے بعد بقیہ سارے کاغذات کو جلا دیا گیا ساری چیزوں کو ختم کر دیا گیا اور اس کے پانچ نسخے بنوائے اور دنیا کے بڑے بڑے ممالک اور شہروں کے اندر الحمدللہ بھیج دیا یہ ہے تحفظ قرآن کریم کا آج قرآن کریم کا جو نسخہ ہمارے سامنے ہے وہ اللہ کے فضل و کرم کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانیوں کے بعد اس امت کے اوپر صدیق کائنات کا اور ایسے ہی عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا احسان عظیم ہے پوری امت ان کی مرہون منت ہے کہ ان کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کو قرآن کریم میں تحریف نہیں قرآن کریم کا تحفظ کروایا ہے انہوں نے قرآن کو محفوظ کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے راضی ہو جائے اللہ ان سے راضی ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عقیدے کی ان موٹی باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور امت کے ان اجلہ صحابہ کرام خلفاء راشدین ان کے مقام کو سمجھنے ان کی قربانیوں کو دنیا کے سامنے پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور جتنے یہ باطل عقائد و نظریات ہیں اس کو بڑی سنجیدگی سے حکمت سے میرے بھائیوں دانشمندی سے دنیا کے سامنے اس کا عوار اس کی غلاظت اس کی آلائش اور اس کی گندگی کو کھول کر کے بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ یہ وقت کا سب سے بڑا جہاد ہے حق کا دفاع کیا جائے باطل کو کنڈم کیا جائے اس کے لیے وقت اور مال اور ہر طرح کی قربانی پیش کیا جائے یہ وقت کا سب سے بڑا جہاد ہے جس کے لیے ہمیں آگے آنے کی ضرورت ہے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حق سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے حق گوئی کی توفیق عطا فرمائے حق گوئی کی راہ میں آنے والی آزمائشوں پر اور مشقتوں پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین رب العالمین صلی اللہ علیہ وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ